कि दिल भी अब दिल की बातें समझने लगा है, धीरे धीरे तुझ में खो के तुम्हारा होने लगा है। He is an all-rounder with a knack for शायरी. Please welcome Shubham. दो लाइन का शेर से स्टार्ट करता हूँ कि जहाँ से शुरू किया था सफ़र फिर वहीं आ गए हम। कि जहाँ से शुरू किया था सफ़र फिर वहीं आ गए हम, अजनबी थे फिर अजनबी हो गए। अगला है 4 लाइन की लज़्म है कि तुम मिली कि जैसे ज़िंदगी भी मुस्कुराने लगी। कि तुम मिली कि जैसे ज़िंदगी भी मुस्कुराने लगी, मानो जैसे रात की चांदनी भी खुद को संवारने लगी। हालात भी वक्त के साथ अब सुधरने लगे। कि हालात भी अब वक्त के साथ सुधरने लगे, जैसे मानो गम भी अब दूसरे रास्तों से गुजरने लगे। तुम मिली कि जैसे ज़िंदगी भी मुस्कुराने लगी, रात की चांदनी भी जैसे खुद को संवारने लगी। हालात भी अब वक्त के साथ सुधरने लगे, मानो जैसे गम भी अब दूसरे रास्तों से गुजरने लगे। तुमसे मिलके ये गुमसुम लब भी अब बोलने लगे हैं। तुमसे मिलके ये गुमसुम लब भी अब बोलने लगे हैं। जो राज मुझ तक थे वो राज तुमसे खुलने लगे हैं। और दिल भी अब दिल की बातें समझने लगा है। कि दिल भी अब दिल की बातें समझने लगा है, धीरे धीरे तुझ में खो के तुम्हारा होने लगा है। अगला शेर है कि इश्क अगर बेवकूफ़ी है तो बेवकूफ़ी सही। कि इश्क अगर बेवकूफ़ी है तो बेवकूफ़ी सही, मैं भी नहीं चाहता कि मुझे अक्ल आ जाए। कि इश्क अगर बेवकूफ़ी है तो बेवकूफ़ी सही, कि मैं भी नहीं चाहता कि मुझे अक्ल आ जाए। मैं इश्क अपना मकबूल मान लूँगा, अगर तुम्हें देख के लोगों के जहन में मेरी शक्ल आ जाए। क्या बात है, क्या बात है। अगला शेर है कि चांद थक तो गया पर बुझा ही नहीं, मानो जैसे शाख से आसमान टूट के गिरा ही नहीं। चांद थक तो गया पर बुझा ही नहीं, मानो जैसे शाख से आसमान टूट के गिरा ही नहीं। उसकी ख्वाहिशों में जगता रहा मैं रात भर। कि उसकी ख्वाहिशों में जगता रहा मैं रात भर, मन थका तो सही पर भरा ही नहीं। अगली नज़्म है कि हवाओं में खुशबू मिला उसे अफीम कर देती है। हवाओं में खुशबू मिला उसे अफीम कर देती है, कभी खुद को अनारकली कभी मुझको सलीम कर देती हैं। और उसे नहीं कोई ज़रूरत साजो श्रृंगार की। कि उसे नहीं कोई ज़रूरत साजो श्रृंगार की, वो आंखों में काजल लगाए खुद को आफरीन कर देती हैं। हवाओं में खुशबू मिला उसे अफीम कर देती हैं, कभी खुद को अनारकली कभी मुझको सलीम कर देती हैं। और उसे नहीं कोई ज़रूरत साजो श्रृंगार की, वो आंखों में काजल लगाए खुद को आफरीन कर देती हैं। खामोशी से महफिलें वो अपनी संगीन कर देती हैं। कभी बेरंग ज़िंदगी तो कभी उसे रंगीन कर देती है। अगली लाइन बहुत दिलचस्प है कि खामोशी से अपनी महफिलें और संगीन कर देती हैं, कभी बेरंग ज़िंदगी तो कभी उसे रंगीन कर देती हैं। और वो पूछती हैं किसके लिए लिखते हो जनाब। और वो पूछती हैं किसके लिए लिखते हो जनाब, यह कह के मोहतरमा हमारी शायरी की तौहीन कर देती है। और है कि शेर है कि खुद को खोकर किसी को पाया नहीं करते, ज़माने में हर किसी से दिल लगाया नहीं करते। खुद को खोकर किसी को पाया नहीं करते, ज़माने में हर किसी से दिल लगाया नहीं करते। और जो तेरा है वो तुझे हासिल होगा। कि जो तेरा है वो तुझे हासिल होगा, यूँ हर किसी पे हक अपना जताया नहीं करते। अगला शेर है कि उसका चुप रहना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। उसका चुप रहना मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, कहता नहीं पर दिल पर ज़रा लगता है मुझे। कहता नहीं पर ज़रा दिल पे लगता है मुझे। उसकी यादों का समंदर जोड़ा है कतरा कतरा करके। उसकी यादों का समंदर जोड़ा है कतरा कतरा करके, एक कतरा भी कम हो तो पता चल जाता है मुझे। अगला शेर है कि अल्फाजों आखिरी शेर 2 लाइनों का कि अल्फाजों की कश्तियों पे मोहब्बत का सफ़र चलाता हूँ मैं। कि अल्फाजों की कश्तियों पे मोहब्बत का सफ़र चलाता हूँ मैं। शायर तो नहीं हूँ पर कभी कभी बेइंतहा शायरी लिख जाता हूँ। ये इनिशिएटिव जो है ये सिर्फ इसके लिए नहीं है कि आप आए, आपने पोइट्री परफॉर्म की या आपने सिंगिंग किया या आपने शायरी की, आपने म्यूज़िक किया, जो भी किया आपने, इट्स नॉट फॉर जस्ट फॉर दैट, इट्स फॉर गेटिंग टुगेदर। जिनको पोइट्री पसंद है, जिनको आर्ट पसंद है, और जो आर्ट के सपोर्टर्स हैं, नॉट ओनली हु परफॉर्म, नॉट जस्ट अ प्लेटफॉर्म बट अ सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस, दैट इट इज़ अ होमली प्लेस, it is a place where you can be yourself.